एक समय की बात है। जंगल के पास एक छोटे से आरामदायक घर में एक माँ बकरी अपने 7 नन्हे बच्चों के साथ रहती थी। वह अपने बच्चों से बहुत प्यार करती थी और उनकी देखभाल करती थी। एक दिन उसे जंगल में भोजन लाने जाना था, इसलिए उसने अपने बच्चों को इकट्ठा किया और कहा, प्यारे बच्चों, मुझे जंगल जाना है। बहुत सावधान रहना और किसी के लिए दरवाज़ा मत खोलना। एक दुष्ट भेड़िया आसपास घूम रहा है और अगर वह अंदर आ गया तो वह तुम सबको खा जाएगा। तुम उसे उसकी करकरी आवाज और काले पंजों से पहचान सकते हो। बकरी के बच्चों ने सिर हिलाकर वादा किया कि वे सावधान रहेंगे। माँ बकरी ने उन्हें प्यार से अलविदा कहा और जंगल चली गई। कुछ ही समय बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। दरवाज़ा खोलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम्हारे लिए कुछ स्वादिष्ट लाई हूँ। एक आवाज़ आई, लेकिन छोटे बच्चों को समझ आ गया कि यह उनकी माँ नहीं है। नहीं नहीं, तुम हमारी माँ नहीं हो। हमारी माँ की आवाज़ मीठी और कोमल है, लेकिन तुम्हारी आवाज़ करकरी है। तुम तो भेड़िया हो, बच्चों ने चिल्लाकर कहा। भेड़िया गुस्से में वहां से चला गया और एक दुकानदार के पास जाकर चाक का एक बड़ा टुकड़ा खा लिया, जिससे उसकी आवाज़ मुलायम हो जाए। फिर वह वापस आया और दरवाजे पर फिर से दस्तक दी। दरवाज़ा खोलो मेरे नन्हे बच्चों, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम्हारे लिए कुछ स्वादिष्ट लाई हूँ, उसने अब एक मीठी आवाज़ में कहा। लेकिन एक छोटे बकरी के बच्चे ने दरवाजे के नीचे से झांक कर देखा और भेड़िए के काले पंजों को पहचान लिया। नहीं, तुम हमारी माँ नहीं हो। हमारी माँ के पंजे सफ़ेद हैं, लेकिन तुम्हारे काले हैं। दूर चले जाओ। भेड़िया बहुत गुस्से में था, लेकिन वह चालाक भी था। वह चक्की पर गया और अपने काले पंजों को सफ़ेद आटे में डुबो दिया। अब उसके पंजे सफ़ेद दिखने लगे। फिर वह वापस बकरी के घर आया और दरवाजे पर फिर से दस्तक दी। दरवाज़ा खोलो मेरे प्यारे बच्चों, मैं तुम्हारी माँ हूँ और तुम्हारे लिए कुछ लाई हूँ। इस बार बच्चों ने सफ़ेद पंजे देखे और मीठी आवाज़ सुनी। उन्हें लगा कि उनकी माँ लौट आई है, इसलिए उन्होंने दरवाज़ा खोल दिया। जैसे ही दरवाज़ा खुला, भेड़िया अंदर कूद पड़ा। बकरी के बच्चे डरकर इधर-उधर भागने लगे। एक बिस्तर के नीचे छिप गया, दूसरा ओवन में, तीसरा अलमारी में और चौथा बड़ी घड़ी के अंदर। लेकिन भेड़िए ने सभी को ढूंढ निकाला, सिवाय सबसे छोटे बच्चे के, जो दादाजी की घड़ी के अंदर छिप गया था। एक-एक करके भेड़िया ने सभी को निगल लिया। फिर वह बहुत थका और पेट भरकर पास के मैदान में चला गया। वहां एक पेड़ के नीचे लेटकर सो गया। कुछ समय बाद माँ बकरी घर लौटी। उसने दरवाज़ा खुला पाया और घर को अस्त-व्यस्त देखा। मेरे प्यारे बच्चों, तुम कहाँ हो? उसने रोते हुए पुकारा। तभी घड़ी के अंदर से एक हल्की सी आवाज़ आई। यह सबसे छोटा बच्चा था। उसने अपनी माँ को सब कुछ बता दिया। माँ बकरी दौड़कर उस मैदान में पहुंची और सोए हुए भेड़िए को देखा। उसने देखा कि उसके पेट के अंदर कुछ हिल रहा था। जल्दी से उसने अपनी कैंची निकाली और भेड़िए का पेट सावधानी से काटा। जैसे ही पेट खुला, उसके अंदर से उसके 6 बच्चे एक-एक करके बाहर आ गए। सभी सुरक्षित थे। भेड़िए ने उन्हें पूरा निगल लिया था, लेकिन चबाया नहीं था। फिर माँ बकरी ने भेड़िए के पेट में भारी पत्थर भर दिए और उसे वापस सिल दिया। जब भेड़िया जागा तो उसे बहुत प्यास लगी। वह नदी की ओर चला गया, लेकिन जैसे ही उसने पानी पीने के लिए झुकने की कोशिश की, उसके पेट में रखे पत्थरों का भार बढ़ गया। वह संतुलन नहीं रख पाया और नदी में गिर पड़ा। भारी पत्थरों के कारण वह गहरे पानी में डूब गया और फिर कभी नहीं दिखा। माँ बकरी और उसके 7 बच्चे खुशी से झूम उठे। उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया और कसम खाई कि वे हमेशा अपनी माँ की बात मानेंगे। कहानी से सीख: हमेशा अजनबियों से सावधान रहें और किसी ऐसे व्यक्ति के लिए दरवाज़ा न खोलें जिस पर आप पूरी तरह विश्वास नहीं करते, चाहे वे कितने भी विश्वास दिलाने की कोशिश करें।